चलो मैं इस कुरकुरे को खा लेता हूँ। अरे चिंटू थोड़ा सा मुझे भी दे दो। अच्छा ये लो मालिक, चलो अब मैं जल्दी से इसको खा लेता हूँ। चलो अब मैं जल्दी से इस कोका कोला को पी लेता हूँ। अरे चिंटू मुझे भी दे दो। अरे यार ये मालिक तो परेशान कर दिए। रुको मैं जल्दी से एक आइडिया लगाता हूँ और मालिक को डराता हूँ। चलो चिंटू दे दो। चलो मैं अभी सांप को ही दे देता हूँ। ये लो। अरे नहीं यार ये क्या, ये तो सांप है। अरे बचाओ कोई। चलो जल्दी से निकलता हूँ यहाँ से। अब मैं जल्दी से इस कार को लेकर भाग जाता हूँ। ये लो मालिक मैं गया। अरे नहीं यार चिंटू प्लीज रुक जाओ।